Good morning, everyone. I hope you all are fine. I'm also fine. Okay, then मैं आज आपको फ़ोनिक साउंड्स के बारे में बताऊंगी. एक्चुअली मेरा बेटा आपको जो फ़ोनिक की साउंड होती हैं वो करके बताएगा. एक्चुअली आपको पता है कि जो फ़ोनिक होती है ना वो अर्ली स्टेज में हमें बहुत ज़्यादा हेल्प करती है रीडिंग के लिए. तो बच्चों को अर्ली स्टेज से स्टार्ट कर देना चाहिए फ़ोनिक्स, है ना. तो बाय अंडरस्टैंडिंग फ़ोनिक्स चिल्ड्रन कैन डिकोड वर्ड्स. वो वर्ड्स को डिकोड करना जान जाता है, उसको समझ आ जाती है कि कैसे हमको वर्ड्स को डिकोड करना है. एंड रिकॉग्नाइज पैटर्न, जो उसके पैटर्न होते हैं उसको रिकॉग्नाइज करने लगता है. एंड डेवलप फ्लुएंसी इन रीडिंग, और उसकी फ्लुएंसी आने लगती है रीडिंग में, है ना. तो इफ़ यू लाइक और सिंपल फोनिक साउंड learning series, please show your some like and share and save and love, please. Then let's start with my son. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.